साजन लोको प्रेजेंट पतत पावन जागदी जोत गुरगद्दी निशीन तखत चबर छत्र दे मालक गुरु ग्रंथ साहिब दे पावन पवित्र चरण कमलां च और कलंगी धरती ओ महान निवाजी धरती जिन्हों नौवें पातशाह ने अपने लाडले लई मुल खरीद के ए नानकी चक आनंदा दी पुरी बसाई ये धर्म धरती दे आप दर्शन परस रहे हो। आओ हुण जो महापुरखां वल्लों यह सुभाग मिलिया तुहाडे दर्शन करन दा इतिहास नाल जुड़न दा गुरु दे चरणां चों खुशी लईए। आओ प्रेम नाल सारे गुरमुख पहलां तां फतेह बुलाओ चरनी लाओ सारी संगत गज के आखो सिखो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। लो जिन्ना क समा महाराज की कृपा बख्शिश उन्हां दी रहमत मिलेगी तुहाडे पावन दर्शन परसांगे पहला एक एक महाराज का पावन शब्द स्वामी दरबारा सिंह दी पावन पवित्र अमर बाणी वह आप दोहां मेरा तो सरवण करते हैं फिर आप कविश्री शुरू करांगे। आओ प्यार नाल शब्द पहला ऐ तक आ ताप निवारण हारा दुख हंता सुख रास ताको विघन न को लगे जाकी प्रभ अगे अरदास काफ कुज आखे भामे जग सारा मेरे दिल दा शाह सुल्तान है तू नानक नाम रख के जग बिच आया मेरा कादर करीम रहमान है तो मेहर दिल तो जे कोई आन पुछे मेरे दिल तो जे कोई आन पुछे मेरा दीन ते सदक ईमान है तो थोड़े जहा ना कोई दरबार सिंगा निरा नूर खुदा दी शान है तो निरा नूर खुदा दी शान है तो अलफ उपरों अलफ उपरों अंदर होवे सच्चा तीजी सच्चे दे नाल परीत होवे आउना सफल है उन्हां दी जिंदगी दा देश सेवा दे विच बतीत होवे जिनों याद करदा जग रहे मगरों जिनों याद करदा जग रहे मगरों ऐसी आत्मा अमर सरजीत होवे पिछो दुनिया नौ दरबार सिंगा दस गया प्रेम दी रीत होवे दस गया प्रेम दी रीत होवे बहुत प्यारे शब्द महाराज दे प्रेम दी रीति समझ आ जे कोई अहे जिहा प्यारा अहे जिहा गुरमुख मिल जे आ जिहड़ा ब्रह्म नज़ारा आपां नूं मिलिया ना जिन्हां दी अमर बाणी आपां सुन रहे सी यह भी ताई मिलिया क्योंकि सानूं ओह मिल गया जी दी सच्चे ना प्रीति सी और अंदरों ते उपरों पाक सी दिखावा नहीं सी सच दी मूरत। आओ हुण जिहड़ी विचार बनी मन दी खैर अज कोई महाराज दियां नज़रां समझो जां अज कोई विशेष प्रकरण जिहड़ा चलिया गुरु रामदास दे चरणां नूं समर्पित चलिया फिर स्वामी जिया ने भी धन गुरु रामदास महाराज दी पावन अमर बाणी दी सानूं अमर कथा सुनाई
ਸਾਡਾ ਵੀ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਮਨ ਬਣਿਆ ਵੀ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨਹੀਂ ਜੁੜੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਵਡਿਆਈ। ਜਦ ਆਪਾਂ ਰੋਜ਼ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸਵੇਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਸਰਵਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਭੱਟਾਂ ਦੇ ਸਵਈਏ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ, ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦੇ ਪ੍ਰਥਾਏ ਭੱਟ ਕੀਰਤ ਦਾ ਇਹ ਸਵਈਆ ਆਉਂਦਾ ਨਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਸਵਾਮੀ ਦਰਬਾਰਾ ਸਿੰਘ ਵੀ ਬਹੁਤ ਗਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੰਗਤਾਂ 'ਚ, ਜਦੋਂ ਅਮਰ ਕਥਾ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆਪਾਂ, ਮੈਂ ਵੀ ਨਿੱਕਾ ਹੁੰਦਾ ਸੁਣਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਅਖੀਰ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਵਈਆ, ਕਿਹੜਾ ਹਮ ਅਵਗੁਣ ਭਰੇ ਏਕ ਗੁਣ ਨਾਹੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਾਡ ਵਿਖੇ ਵਿਖ ਖਾਈ, ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਭਰਮ ਪੈ ਭੂਲੇ ਸੁੱਤ ਦਾਰਾ ਸਿਉਂ ਪ੍ਰੀਤ ਲਗਾਈ, ਇੱਕ ਉੱਤਮ ਪੰਥ ਸੁਣਿਓ ਗੁਰਸੰਗਤ, ਤੇਹ ਮਿਲੰਤ ਜਮ ਤਰਾਸ ਮਟਾਈ, ਇੱਕ ਅਰਦਾਸ ਭਾਟ ਕੀਰਤ ਕੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਰਾਖੋ ਸ਼ਰਨਾਈ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਰੱਖੋ, ਔਗੁਣਾਂ ਦੇ ਭਰੇ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਤੇਰਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਖਸ਼ਿੰਦ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਅਮਰ ਕਥਾ ਦੇਖਾਂਗੇ ਨਾ, ਉਹ ਬੜੀ ਹੈਰਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਵੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦਾ ਜਨਮ ਲਾਹੌਰ ਹੋਇਆ ਚੂਨਾ ਮੰਡੀ, ਠਾਕਰ ਹਰਦਾਸ ਮੱਲ ਸੋਢੀ ਦੇ ਘਰ ਮਾਤਾ ਦਇਆ ਕੌਰ ਦੀ ਗੋਦੀ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਕਮਾਲ ਦੀ ਦੇਖੋ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਤਕਲੀਫ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਉਹ ਕਿਉਂ? ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਕਹਿੰਦੇ ਠਾਕਰ ਹਰਦਾਸ ਮੱਲ ਸੋਢੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਹਰਦਾਸ ਮੱਲ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜਿਸ ਘਰ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਉੱਥੋਂ ਕੱਢ ਕੇ, ਇੱਕ ਜਿਵੇਂ ਬਾਹਰਲੇ ਘਰ ਹੁੰਦੇ ਆਪਣੇ ਆਮ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੋਠਾ ਦੇਤਾ ਸੀ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਭਾਈ ਹਰਦਾਸ ਮੱਲ ਸੋਢੀ ਦੇ 9 ਸਾਲ ਔਲਾਦ ਨਾ ਹੋਈ ਕੋਈ ਬੱਚਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮਾਈਆਂ ਦੇ ਅਤੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਹੁੰਦੇ, ਦਇਆ ਕੌਰ ਮਾਂ ਨੂੰ ਤਾਨੇ ਮਿਹਣੇ ਤੰਜ ਕੱਸਣ ਲੱਗ ਗਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਹਰਦਾਸ, ਮਾਪੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਘਰਵਾਲੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਹੈ ਬਾਂਝ, ਉਹਦੀ ਗੋਦੀ 'ਚ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਬੱਚੀ ਨਾ ਹੀ ਖੇਲੇ, ਇਦੋਂ ਚੰਗਾ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ, ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਰ ਰਚਾ ਦਿਆਂਗੇ, ਨਵਾਂ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਇਹ ਸੀ ਧਰਮੀ ਹਰਦਾਸ ਮੱਲ। ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਸੰਯੋਗ ਅਤੇ ਵਿਯੋਗ ਹੈ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ, ਮੇਰੇ ਕੁਛ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਐਂ ਕਰੋ, ਇਹਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰੋ, ਤੰਗ ਫਿਰ ਮੰਨੂਗਾ ਸਾਡੀ। ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਤੂੰ ਦੂਜਾ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਂਦਾ, ਹਰਦਾਸ ਮੱਲ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੱਚਾ ਜਿਹਾ ਪੁਰਾਣਾ ਘਰ ਕੋਠਾ ਬਾਹਰ ਲਾ, ਉੱਥੇ ਤੋਰਤਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰ, ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਘਰੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਲੰਕੀ ਨੂੰ ਮੱਥੇ ਲਾਈਏ ਜਿਹਦੀ ਗੋਦੀ 'ਚ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਹੀ ਨਾ ਖੇਲੇ, ਨਾ ਬੱਚਾ ਨਾ ਬੱਚੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਐਂ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਕੇ ਹਰਦਾਸ ਮੱਲ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਕੱਢਿਆ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ। ਫਿਰ 9 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਦਾ। ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਹੈਰਾਨਗੀ ਦੀ ਦੇਖੋ, ਜਨਮ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਈਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਨੇ ਵੀ ਜਨਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਤਾ ਦਇਆ ਕੌਰ ਜੀ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਗਏ। ਕਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਮਾਤਾ ਦਇਆ ਕੌਰ ਜੀ ਤਾਂ ਰਹੇ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਤਾ ਹਰਦਾਸ ਮੱਲ ਸੋਢੀ ਜੀ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਗਏ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਤਾ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਗਏ ਜੇਠਾ ਜੀ ਦੇ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਦਾਦੇ ਚਾਚੇ ਤਾਏ ਸੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦੇ ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਲੰਕੀ ਬੱਚਾ ਜੰਮ ਪਿਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਕੁੱਖ ਨਹੀਂ ਹਰੀ ਹੋਈ, ਜੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਕਲੰਕੀ ਨੂੰ ਬਾਪ ਨੂੰ ਖਾ ਗਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਨੇੜੇ ਲਾਇਓ ਆਪਾਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਬਸਾ ਮਾਂ ਨੇ ਨਾ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਪਾਲ ਕੇ 11 ਕੁ ਸਾਲ ਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਨੂੰ, 11 ਕੁ ਸਾਲ ਦਾ।
लो फिर जिदन आरजू हुई ना 11 साल की, फिर माता एक आर्डर लाउंदी है अपने बच्चे नूं, इत्थों कविता शुरू होगी। बई धन्नवाद बेअंत संगतां शो अपने काफ़ी गुरमुख, मैं सारयां दे धन्नवाद करदिआं साजन जी, वह भी जो महाराज के पावन दरबार के महान सेवक स्वामियों की कथा रिलीज करके साढ़े तक भेजते ने फिल्म बना के, उन्हां वल्लों भी सत्कार सन्मान। लो आओ हुण इत्थों मैं सीधी कविता कहावां भी माँ ने फिर कहता पुत्रा ऐ नहीं सरना हुण, चलो तेरी किशोर अवस्था है पर रोजी रोटी कमाए बिना तो कितों रिजक मिलना ही नहीं, बेटा कम करना पऊगा। हुण न्याणी अवस्था है, जेठा जी कहिंदे माँ कम लई तां तैयार है पर कम करूँगा की, वह कहिंदी बेटा ऐ कर छोले बेचा कर छोले शहर च। माता जी कौन खरीदूगा छोले, किवें चक्की फिरूंगा, वह कहिंदी ऐ नहीं चकने, मैं तैनूं भुन के टोकरी च पा के ना तड़का ला के दिया करूँगी घुंगड़ियाँ बना के, वह फटाफट बिकिया करनगियाँ, वह फिर लियाया करी वो पैसे बट के फिर रुजगार चलूगा। लो सुनो भी गुरु रामदास बन वाले जेठे नूं सहारा नहीं दिता उहदे दादे ने जां उहदे चाचे ताया ने, माँ कल्ली ने पाल के एक छोटी उमरे, ये तां दुनिया नूं नहीं पता ये जगत दा बाली है, जिहदे चरणा च लखां लोक ये कहा करनगे गुरु रामदास राखो शरणाई। अज उह एक छोलियां दी टोकरी लैके लाहौर दे बाजारां च जिवें गुरु रामदास बन वाला ये भाई जेठा छोले बेचदा फिरदा, वह सुनो भी छाबा लेके छोले बेचदे सोडी पातशाह जगत दे बाली। ओ आज हो गई है 11-12 साल दी, माता कोल सोने लाल नू बठाल दी, आज हो गई है 11-12 साल दी, माता कोल सोने लाल नू बठाल दी, है नी तेरे बाप सिर ते, है नी तेरे बाप सिर ते, रोटी मिलू जे कालना काली, छाबा लेके छोले बेच दे, छाबा लेके छोले बेच दे सोडी पातशाह जगत दे बाली, छाबा लेके छोले बेच दे। छोले पुन्ने माता बड़ी रीज ला के ते दिते, लाडले नू छाबे विच पा के ते, छोले पुन्ने माता बड़ी रीज ला के ते दिते, लाडले नू छाबे विच पा के ते, रस्सी बन्नी टोकरी नू, रस्सी बन्नी टोकरी नू सच्चे साहब ने गले दे विच पाली, छाबा लेके छोले बेचदा, छाबा लेके छोले बेचदा सोडी पातशाह जगत दा बाली, छाबा लेके छोले बेचदा। ओ छाबा लेके बड़े अंदर बाजार दे, होश गुम हो गए सबे नार नार दे, होश गुम हो गए सबे नार नार दे, सोने लखा जूशफा तो, सोने लखा जूशफा तो नूरी मुखड़े दी जोत नराली, छाबा लेके छोले बेचदा, छाबा लेके छोले बेचदा सच्चे पातशाह जगत दा बाली, छाबा लेके छोले बेचदा। ओ जीदी जीदी भी नजर थले आ जावे, फटा फट ही खरीद छोले ला जावे, जीदी जीदी भी नजर केरा पै जावे, फटा फट ही खरीद छोले ला जावे, ऐनी छेती होंदी बिकरी, ऐनी छेती होंदी बिकरी, हो जे टोकरी पला विच खाली, छाबा लेके छोले बेचदा, छाबा लेके छोले बेचदा सोडी पातशाह जगत दा बाली, छाबा लेके छोले बेचदा। ओ हुंदे चरचे बाजार च तारीफ दे, सोने सुंदर ए बालक शरीफ दे, हुंदे चरचे बाजार च तारीफ दे, सोने सुंदर ए बालक शरीफ दे, बच्चे बुढ़े बालकाना, बच्चे बुढ़े बालकाना, यारी साहब ने महा
मोहब्बत दी लाली छाबा लेके छोले बेचदा छाबा लेके छोले बेचदा सच्चे पातशाह जगत दा बाली छाबा लेके छोले बेचदा ओ किनो पता सी ये मालिक जहान दा राम दास गुरु सोधी सुल्तान दा गुरु ता सोधी सुल्तान दा किनो पता सी ये मालिक जहान दा राम दास गुरु सोधी सुल्तान दा पारियो भी तन होणगे पारियो भी तन होणगे मोती छोलियां दी लैके जी ने खाली छाबा लेके छोले बेचदा छाबा लेके छोले बेचदा सोधी पातशाह जगत दा बाली छाबा लेके छोले बेचदा ओ ठंडी मेहर दी नदर माही पा देवे ऐसा जस गुलवंत तो लिखा देवे ठंडी मेहर दी नदर माही पा देवे ऐसा जस गुलवंत तो लिखा देवे खिजा भी बहार बन जे खिजा भी बहार बन जे नूर बरसे बराड़ा डाली डाली छाबा लेके छोले बेचदा छाबा लेके छोले बेचदा सोटी पातशाह जगत दा बाली छाबा लेके छोले बेचदा जेड़ा तासी परिवार सतगुरां दा ओ तां देख लिया भी मुसीबत दा समय सानू पालना पोषणा करनी पऊगी जेठे दा कोई परवाह ना करो जद अपना पुत्र ही नहीं रहा आपां की लैणा इन्हां तों तदे सच कहा किसे ने बिच सुखां दे सारी दुनिया नेड़े ढुक ढुक बहिंदी परखे जान सज्जन उस वेले ते जद बाजी पुठी पैंदी सज्जणा दा तां उदों पता लगदा है ना भी कौन अपना कौन बगाना है जदों विपता पै जे आओ मां ने तौर ते टोकरी गल च पा ली छोटी उम्र जदों बाजार च गए हुशन बहुत ज्यादे सी चौड़ा मस्तक लम्मिया भोजा महाराज का सुंदर सडौल शरीर कहिंदे जदों बाजार च दाखल होण ना लैके छाबा टोकरी लोग हैरान हो जाण इन्नी सुंदरता सोहणे लखां यूसफां तों नूरी मुखड़े दी जोत निराली छाबा लेके छोले बेचदे सोडी पातशाह जगत दे बाली दुनिया एक ता सुंदरता मोहे हुशन दूजा मां ने रीझ ना तैयार किते छोले कहने फटाफट ही बिक जा करन टोकरी खाली करे मांग नू आके पैसे दे देवे मां दीआं खुशियां मिल जाण जदों ऐ छोले बेचे ना कोई दस पंद्रह दिन फिर एक खेल वरत्या महाराज दा अलाही खेल कहिंदे सतगुरु बनन वाला ये भाई जेठा जदों घरों निकलिया निकलण सारा जे बाजार च जाना सी महीना सी सियाल दा ठंड कहिंदे एक ठुर ठुर करदा ना रब्बी फकीर भगमा बाणा कहिंदे ओह सामने मिल गया अंदर तां प्यार सी ओही रब दे प्यारियां दा फिर इलाही जोत सी जिहदे विच गुरु नानक दी जोत बराजनी सी ओह तां खबरां किन्नी कु भगती होऊगी उहनां दी कहिंदे साधुआं नूं देख के खुश हो गए मत्था टेकिया महाराज ऐ दसो मैं सेवा कर सकदा थोड़ी कोई संत कहिंदे हाँ कर सकदा है नाले काका सानू लगी है भुख तूं बेचदा छोले छकामेंगा कहना महाराज जे भुखे हो तो छक लो कहिंदे फिर गल सुन छकांगे तो सही पर एक शर्त ते जेठा जी कहना जी केड़ी कहिंदे जिन्ना चिर असी रजदे नहीं सानू उन्ना चिर छोले खवाई जाए जेठे का प्यार सी जादे रब्बी कहिंदा महाराज ऐ करो खाओ छको जिन्नी चिर महाराज कृपा रहूगी ऐ करो कृपा करो छोले छको मैं तुहानू छकाउणा कोई नहीं जिन्नी कु तुहानू भुख लगी है छक लो ओ सी कोई रब्बी पैगंबर गुरमुख साधु
उन्होंने मूहरे बुक कर देन भाई जेठा जी पा देन वह खाजे संत खाई गए भाई जी जेठा जी छोले पाई गए छोले मुक गए अखीर सारी टोकर गई चंगेर ही लदती संत खुश होके कहते जेठे तू तो सानू देता सब कुछ अपना जो तू बेचण बटन आया सी कोले कुछ नहीं रखिया लै गल सुन जिस दिन किते तेरे ते रब दयालू होगा ना रब जेठिया लुकाउंदा तेथों वह भी कुछ नहीं तेनू भी सारा कुछ ही दे दूगा रब ऐडा वरदान देता संतां ने उतों तो मिल गई खुशियां टोकरी लेके जो घरे बड़िया चिंता लागी पैसा कोई बटिया नहीं छोले सारे खवाते संतां नू हुण मैं जद जाऊँगा मां कोले पैसे कित्थों देऊंगा कहना मना ऐ कर तेरा कम सी किरत करनी पैसे बटने मां नू देने हुण नेत्र तां नहीं मां नाल मिला होने जिवें बच्चे आम आपां घरां च देखे ही है कहिंदे भाई जेठा जी ऐ ओले होके ना मां दे मत्थे लगण दी बजाए घरे आउंदा तां महाराज देख ले माता जी ने माता दया कौर ने अंदर बढ़ के एक तख्ते ना लग के खड़ गए ओले छुप के जनी मां तो डर गए भी छोले तो है मैं बेचे नहीं उंजी खवाया आ माता ने जदों देखा ना भी मेरा लाल तो भज के आउंदा हुंदा पैसे पहला फड़ाउंदा हुंदा फिर मैं घुट के प्यार कर दी बच्चा खड़ गया वो तख्ते ओले मां दे दिल च होर चल पी हनेरी ओ की मां कहिंदी गल इउं है बच्चा मेरा न्याणा मैं सवेरे एक तो जल्दी उठा दिनी है हजे किते दा उठण दा टाइम हुंदा सौण दा टाइम हुंदा बच्चों का तो एक तो मैं जल्दी उठाउनी है दूजा छोलियां दी पा दिनी है टोकरी गल च इहनू लगदा होगा भार ये तेरे नाल गुस्से हो गया ऐसा इरादा हुंदा मां का प्यार है ना जिहड़ा तदों आख्या कहिंदे मां वर्गा कनिछावां बूटा मैनू किधरे नजर ना आए जिस तो लैके छां उधारी रब ने स्वर्ग बनाए कहिंदे मां तो ता छां उधारी मंगी रब ने भी एडी ममता बड़ी है मां की आ सुनियो कहिंदे फिर तीबर बराग ठल ना होया मां तो आके तख्त उलों खिच के घुट के छाती ना ला के एक प्यार भरे शब्द कहिंदी है लाड लिया जी तो मेरा भी नहीं करता तेनू दुख देवां ऐ छोले बेचण तोरां बाजारां च तू तो खेलण दी तेरी उम्र है पर मैं की करां बेटा मजबूर है कम करे तो बिना नहीं सरना तू गुस्से क्यों होना मैनू पता तू मेरे नाल गुस्से है एक अपना आप जता के माता पूछदी अगे वांगू मेरे कोले क्यों नहीं आया मैथों गलती की होगी एक प्यार च मां पूछदी है कि ते ये भी तो नहीं हो गया तेनू किसी ने बाजार च घूरता होवे कोई तेनू डांटता होवे कोई यह जा दरिंदा पुरश जरा तेनू कुछ कहता जरा मैनू दस मैं पूछा एक माता दया कुर भाई जेठे गुरु रामदास बनने वाले उस बच्चे नू आए पुछ दे हो पागल बकड़ी सतगुर जी नो माता जिया पुछदे ने हे माता जिया पुछदे ने तेरे वर्गे साऊ बच्चे मां दे नाल ना रुसदे ने ओ मैनो लगदा मेरे को बेटा गया सताया तो अज तो दस दे मैनो पुत्रा क्यों ना नेड़े आया तो हो रोज सवेरे अमृत वेले जल्दी नाल उठा दे मां बच्चिया ताई नींद प्यारी तेनू रोज जगा दे माया ताही अपनी माता उत्ते माता उत्ते ताही अपनी माता उत्ते अज ना कबर आया तो अगे वांगो पुत लाड लिया क्यों ना नेड़े आया तो हो लगदा शाबा फारा हुंदा रोज गले बिच पा दे मां मैं रोज गले में पा दे मां सोहला मालूका नरम जही जंदनों ज्यादा भार चका दे मां ओ ता
ਨਹੀਂ ਰਸਕੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਗੁੱਸਾ ਯਾਦ ਬਖਾਇਆ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵਾਂਗੋ ਪੁੱਤ ਲਾਹਦ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਨਾ ਨੇੜੇ ਆਇਆ ਤੋਂ ਹੋ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਖੜ ਗਿਆ ਕਾ ਤੋਂ ਖੜ ਗਿਆ ਕਾ ਤੋਂ ਹੋ ਚੁੱਪ ਤੋਂ ਕਰਕੇ ਕੁਝ ਵੀ ਮੁੱਖੋਂ ਬੋਲੇ ਨਾ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਪੁੱਛਦੀ ਤੈਨੂੰ ਭੇਦ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਤੂੰ ਖੋਲੇ ਨਾ ਮੋਨ ਤਾਰ ਕੇ ਮਾਇਆ ਪਦੀਦਾ ਕਾ ਤੋਂ ਹਰ ਦਿਲ ਤੜਫਾਇਆ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵਾਂਗੋ ਪੁੱਤ ਲਾਹਡ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਨਾ ਨੇੜੇ ਆਇਆ ਤੋਂ ਹੋਏ ਕਿਉਂ ਨਾ ਖੁੱਲ ਕੇ ਦੱਸਦਾ ਮੈਨੂੰ ਹੋਏ ਇੰਨਾ ਮਜ਼ਬੂਰ ਗਿਆ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਪੁਰਸ਼ ਦਰਿੰਦਾ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੂਰ ਗਿਆ ਹੋ ਛੇਤੀ ਦੱਸ ਹੁਣੇ ਜਾ ਪੁੱਛਾਂ ਹੁਣੇ ਜਾ ਪੁੱਛਾਂ ਛੇਤੀ ਦੱਸ ਹੁਣੇ ਜਾ ਪੁੱਛਾਂ ਜਿਹਨੇ ਹੈਦਾ ਵਕਾਇਆ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵਾਂਗੋ ਪੁੱਤ ਲਾਹਡ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਨਾ ਨੇੜੇ ਆਇਆ ਤੋਂ ਹੋ ਮਾਤਾ ਆਖੇ ਹੁਣ ਨਾ ਸਰਦਾ ਛੇਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲ ਜਰਾ ਜਿੰਦਾ ਗਾਮਾ ਮੈਂ ਗੋਤੇ ਖਾਂਦੀ ਦਿਲ ਦੀ ਕੁੰਡੀ ਤੂੰ ਖੋਲ ਜਰਾ ਹੋ ਕਿਹੜਾ ਐਸਾ ਰਾਜ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਰਾਜ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਐਸਾ ਰਾਜ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਤੋਂ ਅੱਜ ਛਪਾਇਆ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵਾਂਗੋ ਪੁੱਤ ਲਾਹਡ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਨਾ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਇਆ ਤੂੰ ਹੋ ਬਾਰੀ ਬਾਰੀ ਮਾਂ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮਦੀ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮਦੀ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਛਾਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਉਂਦੀ ਏ ਮਾਂ ਛਾਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਉਂਦੀ ਏ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਨੂੰ ਦਰਦ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਮਾਤਾ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਏ ਉਹ ਮਮਤਾ ਦੀ ਮੂਰਤ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਸੱਚ ਕਲਵੰਤ ਰਚਾਇਆ ਤੋਂ ਉਹ ਸੱਚ ਕਲਵੰਤ ਰਚਾਇਆ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵਾਂਗੋ ਪੁੱਤ ਲਾਡ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਨਾ ਨੇੜੇ ਆਇਆ ਤੋਂ ਬਾਕੀ ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬੂਟੇ ਜੜ ਸੁੱਕਿਆ ਕਮਲਾਂਦੇ ਐ ਪਰ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਮੁਰਝਾਇਆ ਇਹ ਬੂਟਾ ਸੁੱਕ ਜਾਏ ਮਾਤਾ ਦੀ ਮਮਤਾ ਨੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰਤੇ ਭਾਈ ਜੇਠਾ ਜੀ ਮਜਬੂਰ ਕਹਿੰਦੇ ਬਰਾਗ ਦੇ ਆਂਸੂ ਚੱਲ ਪਏ ਨੈਣਾਂ ਚੋਂ ਠੰਡਾ ਜਿਹਾ ਹੌਂਕਾ ਲੈ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਂ ਇੰਨਾ ਚੋਂ ਮਜਬੂਰ ਕਰਤਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮਣ ਪੁੱਛਣ ਕੋਈ ਦਿਲ ਦਾ ਰਾਜ ਹੈ ਗਹਿਰਾ ਜਿਹੜਾ ਛੁਪਾਈ ਬੈਠੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਬੇਟਾ ਛੇਤੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਇੰਨਾ ਹੋ ਮਜਬੂਰ ਗਿਆ ਬੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪੁਰਸ਼ ਦਰਿੰਦਾ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੂਰ ਗਿਆ ਕੋਈ ਤੈਨੂੰ ਜਾਬਰ ਪੁਰਸ਼ ਰਸਤੇ 'ਚ ਘੂਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਭਾਈ ਜੇਠਾ ਰਹਿਮਤਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਹੋਣੀਆਂ ਸੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਦੀਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਨੇਤਰਾਂ 'ਚੋਂ ਵਿਰਾਗ ਚੱਲ ਪਿਆ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਬਲਕਿ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਪਰ ਗਲਤੀ ਮੈਥੋਂ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗਲਤੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿਰਤ 'ਤੇ ਲਾਇਆ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਠਦੇ ਹੋ ਛੋਲੇ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਭੁੰਨਦੇ ਹੋ ਮੇਰਾ ਕੀ ਕੰਮ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਟੋਕਰੀ ਚੱਕ ਕੇ ਵੇਚ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਬੇਟਾ ਫਿਰ ਇੰਨੀ ਚੁੱਪ ਕਿਉਂ ਧਾਰੀ ਲਓ ਇੱਥੇ ਬਿਆਨ ਆਊਗਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਮਾਤਾ ਜੀ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਧਾਰੀ ਚੁੱਪ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਦੱਸ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਟੋਕਰੀ ਖਾਲੀ ਹੈ ਨਾ
टोकरी तो खाली हो गई पर पैसे नहीं बटे। माता जी कहते पैसे नहीं बटे, खोले तो इतों किसी ने छोले। कहना मां खोहे बनी, एक गलती मेथों हो गई, करता मैं बैठा, मेथों रैब नहीं होया उस गलती तो। मैं तो जिमें अमीर लोग दानी दान करते ने ना, मेरा इरादा पता नहीं की होई, लीला वाहिगुरु की इहोजा बन गया। अमृत बेला सी जब मैं घरों निकलिया, मां एक तो सर्दी सी, एक ना कोई रब का प्यारा फकीर। वो जदों मैं उन्हू तकिया, मेरा हिरदा फुल खिड़ गया, हिरदे का शांति मिल गई उन्होंने दर्शन चो। क्योंकि जड़े पूर्ण साधु ने ना, उन्हों की निशानी ही यह है। जिमें महाराज अपने स्वामी दरबारा सिंह लिखते हैं, कहिंदे संत की परिभाषा की है, समझण लई संत नूं किवें समझा जा सकदा है। कहिंदे संतां दे दर्शन शांति देणगे। आपां उन्हां दा इह प्रवचन प्यारा शब्द महाराज तों बड़ी बारी सुणिआ है कि जिहदे राज अंदर रहे तंग दुनिया, बादशाह दा समझ वजीर कादा। मंगण गया ना होवे सवाल पूरा, उहनूं समझ कंगाल। अमीर कादा होवे पीर, ना होवे मुराद हासिल, उहनूं समझिए पीरां दा पीर कादा। जिहदे कोल ना शांति चित पकड़े, दरबार मंजिल ते गया फकीर कादा। शांति मिल जे पूर्ण है। माता जी मेरा हिरदा ठर गया, पर एक गल, संत सी भुखे, सर्दी सी, मैं पूछ बैठा, महाराज को छकोगे? संत कहंदे छकांगे तो सही, जे रजा के छकाओगे। माता जी बस इत्थे आ गलती होगी। एक अपनी माता दया कर प्यार कहंदे घबराओ ना, मैनू किसी ने घूरिया नहीं, किसी ने मैथों छोले खोहे नहीं, पर मेरी गलती होगी, मैथों भुख जरनी होई एक रब्बी फकीर दी। पुछया जद माने सतगुर मिठा जा बोले ने, अमृत मई अथरू दो में नैना चो डोले ने, गलती मां बख्शो अपदे बच्चे पाठीर दी, मैथों भुख जरना होई कामल फकीर दी, मैथों भुख जरना होई। पहला ही मिलया मैनू गलियां बिच पाउंदा सी, भुखा हो कई दिनां दा खाना कुछ चाहुंदा सी, माए ना गई सहारी हालत दलगीर दी, मैथों भुख जरना होई रब्बी फकीर दी, मैथों भुख जरना होई। हो पुछे मैं उहनूं बाबा कुंगड़ियां खामोगे, अगो हस कहिंदा जेकर रज के छकामोगे। पुछ लिया मैं उहनूं बाबा कुंगड़ियां खामोगे, अगो हस कहिंदा जेकर रज के छकामोगे। निर्मल सी बाणी उहदी अमृत इक सीर दी, मैथों भुख जरना होई रब्बी फकीर दी, मैथों भुख जरना होई। पर पर के लपायो दे बुक बिच मैं पाउंदा रहा, शकदार मस्त दीवाना मैं भी छकाउंदा रहा, खाली हो गई टोकरी खाली हो गई टोकरी, किन्ना चिर तीर दी, मैथों भुख जरना होई रब्बी फकीर दी, मैथों भुख जरना होई। हर पल सी करदा बंदगी ओ ता करतार दी, मूरत मन मोड़ी मेरे हृदय नूं ठार दी, की मैं सिफत सुनावां की मैं सिफत सुनावां ओदी तस्वीर दी, मैथों भुख जरना होई रब्बी फकीर दी, मैथों भुख जरना होई। साधु दे दर्शन मैनू कर गए मद होश, मां लांदी ने खट्टी खटके एहो है दोष, मां कर बैठा रीस अज मैं दानिया मीर दी, मैथों भुख जरना होई रब्बी फकीर दी, मैथों भुख जरना होई। हो सोडी गुरु रामदास जी जो जायो बोल रहे, लगदा अज दया तर मनो कंडे ते तोल
रामदास जी जो जो यो बोल रहे लगता अज दया धर्म नू कंडे ते तोल रहे महिमा कुलबंत लिखे की महिमा कुलबंत लिखे की पीरा दे पीर दी मैथों भुख जरना होई रब्बी फकीर दी मैथों भुख जरना होई। बेअंत संगतां ने महाराज के जग क्षेत्र च माया भैणा वालों और हंबड़ा नगर की संगत वालों माण सत्कार और महाराज के जग क्षेत्र च अपनी तिल फुल माया अर्पण की है। सतगुरु जी खुशियां लैन। माता नू कहिंदे माता जी एक गलती हो गई मैथों संत मैं देख ले भुखे। मैं क्या बाबा जी छकोंगे कुछ? वह कहिंदा जे के रज के छकाओगे। माता जी मैं तां जिवें दानी करदे हुंदे ना दान उन्हां वांगू लप्पां भर भर मैं पाउंदा रहा उह छकदा रहा। फिर टोकरी तां छोटी जी सी मेरी माता जी संत ही छक के सारी उत्थी मुक गई। पैसा नहीं मैं कोई बट सकिया। गलती ना तो माता जी थोड़ी है ना किसी ने मैनू घूरिया। गलती तो मैथों हो गई। जद ऐ बोले प्यार च माता सी जी धर्म ते धीरज वाली कला नौ ही नहीं सी दया कौर वह सी भी दया का खजाना। कहने खुश हो गई माँ। माँ नू पता सी भी दया मूल है धर्म की माँ है दया क्योंकि धर्म दया दे पेटों पैदा होंदा है। सतगुरु गुरु नानक साहब मोहर लाउंदे आ ना कहिंदे धौल धर्म दया का पूत संतोख थाप रखिया जिन सूत। कहिंदे दया दा पुत्र है धर्म। खुश होके चुम के मत्था कहिंदी बे जेठिया पुत्रा जिहड़ी तां अज गलती कीती है इहो जिहियां गलतियां तां जदों किते तेरा मन मन्ने ना भला रोज ही कर दिया कर। संतां नूं भोजन छकाया सेवा करिया पदार्थ मुकदे नहीं हन खजाने भर जाणगे तेरे। खुश हाँ मैं तेरे ते घबरा क्यों गया? लै हुण ऐ कर आपां इत्थे तां करत किरत कर ली बथेरी तेरा मन है रब्बी रंगा च रंगिया चाचे ताए मित्र तेरे ना कोई बोलदा नहीं आपां ना इत्थों तैनू मैं तेरे नानके पिंड ले चला अपने पेक्यां दे घर। चलो घट्टो घट तेरे कोई साथी होणगे तेरा कार्ज कारो विहार कम तो करना ही है उत्थे चल। माता जी का ना पिंड सी बासर के अमृतसर दे नाल इत्थे दे धन गुरु अमरदास महाराज सी। जदों बासर की आए माता जी कुछ क दिन तो गुजारे भाई जेठा जी ने उन्नी दिनी गुरु रामदास महाराज ता पिंड जानी जेठा जी अपने नानकी उन्हें गल्लां सुनिया पिंड चों भी गुरु नानक दी गद्दी दे तीजे गुरु एक बौली लवा रहे है बौली उस बौली चो लखां दे अपराधियां दे गुनाहियां दे पाप हरे जाणगे सब कष्ट कट्टे जाणगे। ओ सेवा चल रही है बौली दी तांग जाप जाग पी अंदर कहना मना तेरा केड़ा भा कोई बहुता चंगा है पता नहीं किड्डा अपराध किया हो जिदे घर दे चाचे ताए दादा ना पछाने आ मैं नानकियां दे दरवाजियां ते रुलदा फिरदा है क्यों ना गुरु अमरदास दे चरणा च हो जा शायद मेरी भी रेखा बदल जाए। माँ नू कहना माता जी जे आग्या दो संगत चली है गुरु अमरदास दे दर्शन करन वह है गुरु नानक की गद्दी की तीजी जोत जे थोड़ी कृपा हो जाए अपनी जड़ी अवस्था या गरीबी दी ए दूर हो सकती है। माता जी मैं ये तो नहीं चाहता भी कोई बड़िया बारिशाइया मिल जान पर घट्टो घट जिन्ना क जनी बंदे नू चाहिए रोटी जोगा उन्ना क मिल जाए क्योंकि भगतां नू मंगना कोई माड़ी गल नहीं है पर मंग ये ना हो बे भी गुजारा चंगा भला चलता हो बे उत्ते दी उत्ते कम मंगण ते लोभ ना हो बे विच जिवें कबीर साहब ने मंगया ना कहिंदे महाराज तो जदों मंगण लगे सारियां चीज़ां गणाउण लग गए कहिंदे पाओ घिओ संग लूना कहिंदे सारा कुछ दे दे तोए सिर मंगू चूना
चूना कहने ने अट कहने दो किसी राता घ्यो खंड सारा कुछ दे दे चाहिए नाले ये भी गल कहती कहने मैं ना ही कीता लभो एक नाओ तेरा मैं फब्बो कहने नाले लोभ नहीं मैं करता है ता मेरी जरूरत है माता जी जरूरत वास्ते ता मंग लेना कोई माड़ा नहीं माता जी कहने ठीक है छेती चल जा तेरी मत उच्ची है कुछ ना कुछ लै डिगेंगा लो मैं गल नेड़े लियामा भी भाई जेठा संगत दे नाल उस जगह ते आ गया जिथे बौली खोदी जा रही सी गुरु अमरदास दे दर्शन कीते दर्शन करके मन ठंडा हो गया सोए सुनंदड़ी मेरा तन मन मौला ते नाम जपंदड़ी लाली पंध जलंदड़ी मेरा अंदर ठंडा ते गुरु दर्शन देख निहाली खुश हो गया चरणा च डिग के अंदरों ही मंग मंगद गुप्ती सच्चे पातशाह संगत तो पता नहीं महीना रहूगी पता नहीं 15 दिन पता नहीं हफ्ता महाराज मेरी तीबर तांग है भी रज के करा सेवा एक कृपा करो मेरा बन मन बना दो पहले दिन ही चरणा च जाके थोड़ी सेवा करदा ना तो मैं अक्का ना थकावट आवे ना महाराज मेरे मन के अंदर गुमान आवे ये सब मंगा अंदरों ही मंग के ना सेवा च जुट गया टोकरी ढोन संगत ना लो फिर वो दिन आया जिदन फिर नजर पईया गुरु दियाँ ताही जड़ी नज़र है ना वो बड़ी महान है ज्ञानी जी का वह प्यारा मैनू एक फिकरा याद आ कविता का वह कहते नजर नजर विच फर्क पातशाह तेरी नज़र नज़ारा दर तेरे ते करे बेनती खड़ा बराड़ बेचारा महाराज तेरे दर ते अर्ज है कि मेरे ते भी ओ नजर पा नजर तेरी ने लखा ही तारे दसा केड़े केड़े अजा मल ते कौडे सदने चढ़े नाम दे बेड़े ये तो तेरी रहमत है आए अंदरों अरदास टोकरी ढोई जावे ऐ जेठा जी टोकरी लेके लंघिया महाराज गुरु रामदास सेवा करा रहे है कोल ना महाराज दे महल बैठे माता मनसा देवी उन्होंने गुरु जी प्यार ना कहिंदे हुंदे सी माली माली मनसा देवी माँ कहिंदी सतगुरां नूं कहिंदी जी एक बेनती करनी सी थोड़े चरणा च गुरु जी कहिंदे दसो ऐ जेठा जी जो लंघे ना टोकरी लेके माता जी हथ करके कहिंदे आ जिहड़ा मुंडा जांदा ना टोकरी चक्की जे कोई इहो जिहा मुंडा होवे सोहना सुनखा इहो जिही आपां अपनी बच्ची दा धी दा बीबी भानी दा रिश्ता कर दीए गुरु अमरदास जेठे बल्ली नूं झाक के खुश हो गए हस पे बहुत मुस्कराए जदों मुस्कराए ना माता जी मनसा देवी कहिंदे गुरु जी मैं तो वैसे कोई कबीलदारी की गल करी सी हासे वाली गल तो है नहीं सी तुसी हस क्यों पे इहो जिहा मुंडा कहिंदी जी हाँ कहिंदे गल सुन फिर इहो जिहा मुंडा तो संसार ते इहो ही है इहदे वर्गा होर नहीं कोई जदों आए कहा ना होर नहीं कोई माता जी कहिंदे गुरु जी ये तो ठीक है थोड़ी गल हाँ ये मुंडा सोहना सुनखा बहुत है इहदे नेत्र सजल है बहुत संडौल है शरीर इहदा मस्तक चौड़ा है लंबियां भुजां ने पर एक बेनती महाराज मेरे सुनन च आया ये तो बेचारा गुजारा भी नहीं चलदा घुंगड़ियां छोले बेच के गुजारा करदा और झग्गा नहीं तुहानू इहदे दींदा पाया होया महाराज ने जिहड़ा झग्गा भी दस्सिया इतिहासकारां ने कुड़ता पाया उन्हां समय च तां चलो आम ही बंदे टाकियां वाले पा लैंदे सी ते गरीबी अवस्था च तां फिर तुहानू पता ही है महाराज ओह पाटे झुग्गे नूं लगियां ने टाकियां इहनू व्याहांगे आपे अपनी लड़की महाराज घर भी है नहीं इहदे बाप नूं घरों कढ़ता सी इहदे दादकिआं ने इहदे दादे ने सोच लो जदों आए कहा ना फिर खुश हो गया गुरु मर्जी है दाते दी तां लो खुश हो के एक प्यार च फिर वरदान दिंदे है वह माली तू तां बगदौई कर बैठी है बच्चे की तू की जानदी है कौन है इहदे भाग नूं देख आ कुड़ता देखी जानी है कल्ला पाया लै सोनू इहदा आ संसारक जीवन जिहड़ा नाम च रंगिया होया जीवन आदर्शता बहुत इहदा उच्चा है पर आ जिहड़ियां संसारक लोड़ां देख के तू घबरा गई
ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਇਹਦੇ ਕੋਲੇ ਹੋਊਗਾ ਸੰਸਾਰ ਤੇ ਨਾ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਰਗਾ ਕਿਸੇ ਕੋਲੇ ਘਰ ਨਾ ਇਹਦੇ ਜਿੰਨਾ ਅੰਨ ਜਲ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਇਹਦੇ ਵਰਗੇ ਕੋਈ ਲੀੜੇ ਪਾਊਗਾ ਇੱਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਮਾਤਾ ਮਨਸਾ ਦੇਵੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਪਤਨ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਹਦੇ ਜਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਬਾਲਕਾ ਕੋਈ ਓ ਸੁਣ ਕੇ ਗੱਲ ਮਾਤਾ ਦੀ ਸਤਗੁਰ ਅਮਰਦਾਸ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜੋ ਲੇਖ ਬਧਾਤਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲਿਖੇ ਤਰੋ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਔਕਾ ਤੋਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਐਵੇਂ ਕਰ ਬੈਠੀ ਬਗਦੋਈ ਇਹਦੇ ਜਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੈ ਨੀ ਹੋਰ ਬਾਲਕਾ ਕੋਈ ਓ ਜਾਂਦੇ ਜੀ ਮਰਨੇ ਦਾ ਅਮਰ ਮਰਤਬਾ ਪਾਇਆ ਜੋ ਔਖੀ ਕਾਟੀਏ ਤਨ ਮਨ ਗੁਰ ਦੀ ਭੇਟ ਚੜਾਇਆ ਪਾਉਂਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਜਾਵੇ ਤਦੇ ਮਨਾ ਨੂੰ ਮੋਈ ਇਹਦੇ ਜਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੈ ਨੀ ਹੋਰ ਬਾਲਕਾ ਕੋਈ ਓ ਸੇਵਾ ਤੇ ਸਿਮਰਨ ਨਾ ਹਿਰਦੇ ਚੜ ਗਈ ਨਾ ਮਖਮਾਰੀ ਹੱਥ ਗਦਾ ਗਰੀਬੀ ਦੀ ਫੜ ਕੇ ਫੇਰੇ ਨਿਮਰਤਾ ਤਾਰੀ ਹੋ ਰੰਗਿਆ ਵਿੱਚ ਰੰਗਾਂ ਦੇ ਰੰਗਿਆ ਵਿੱਚ ਰੰਗਾਂ ਦੇ ਬਗਦੀ ਰਹਿਦੇ ਨਾਮ ਖੁਸ਼ਬੋਈ ਇਹਦੇ ਜਹਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੈ ਨੀ ਹੋਰ ਬਾਲਕਾ ਕੋਈ ਹੋਈ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਦੀਦਾ ਇਹਦੇ ਫਟਿਆ ਕੁੜਤਾ ਪਾਇਆ ਦਾਸੀ ਬਣ ਖੜ ਜੇਗੀ ਇਹਦੇ ਤੀਨ ਲੋਕ ਦੀ ਮਾਇਆ ਨਿਤ ਨਵੇਂ ਚੀਰ ਪਹਿਨੋ ਮੁੱਤ ਲਵੇ ਰੇਸ਼ਮੀ ਲੋਈ ਇਹਦੇ ਜਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੈ ਨੀ ਹੋਰ ਬਾਲਕਾ ਕੋਈ ਓ ਜੇਠੇ ਦੇ ਘਰ ਵਰਗਾ ਹੋ ਜੇਠੇ ਦੇ ਘਰ ਵਰਗਾ ਕਰਨਾ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੋਣਾ ਵੱਖਰਾ ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਇਹਦਾ ਪਵਨ ਬਣੂ ਮਨ ਮੋੜਾ ਓ ਜਿੱਥੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਜਿੱਥੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਜਾਵੇ ਸਦਾ ਕੀਰਤੀ ਹੋਈ ਇਹਦੇ ਜਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੈ ਨੀ ਹੋਰ ਬਾਲਕਾ ਕੋਈ ਓ ਲੰਗਰ ਖੁਦ ਤਿਆਰ ਕਰੇ ਆ ਕੇ ਕਰੇ ਕਮਰ ਭੰਡਾਰੀ ਨਾ ਤੂੰ ਤਰਤੀ ਆਓ ਛੱਕ ਜਾਊ ਦੁਨੀਆ ਸਾਰੀ ਓ ਜੇਠੇ ਦੇ ਘਰ ਵਰਗੀ ਜੇਠੇ ਦੇ ਘਰ ਵਰਗੀ ਹੁਣ ਜੱਗ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਸੋਈ ਇਹਦੇ ਜਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੈ ਨੀ ਹੋਰ ਬਾਲਕਾ ਕੋਈ ਓ ਕੀ ਕਲਵੰਤ ਲਿਖੇ ਬੰਤ ਲਿਖੇ ਐਸਾ ਮੀ ਮੇਰਾ ਦਾ ਵਰਿਆ ਆਖਣ ਅੱਜ ਪਾਨੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੈਂ ਜੇਠੇ ਨਾਲ ਕਰਿਆ ਹੋ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸ਼ਾਮ ਕਹੇ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸ਼ਾਮ ਕਹੇ ਸੇਵਾ ਸਫਲ ਬਰਾੜਾ ਹੋਈ ਇਹਦੇ ਜਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੈ ਨੀ ਹੋਰ ਬਾਲਕਾ ਕੋਈ ਹੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਭੈਣਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਜਗ ਛੇਤਰ ਚ ਮਾਇਆ ਭਾਈ ਨਿੱਕਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੰਗਲ ਵਾਲੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਬੁਰਜ ਨਕਲੀਆਂ ਵਾਲੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਧੰਨਵਾਦ ਗੁਰੂ ਜੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇਣ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਬਈ ਕਮਾਲ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦਾਤਾ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਔਖਾ ਕੋਈ ਕਿਤੇ ਸੌਖੀ ਜੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਚਾਕਰੀ ਕਮਾਉਣੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਰੜਾ ਉਹ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਚਾਕਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰ ਪੀਰਾਂ ਕੀ ਚਾਕਰੀ ਮਹਾ ਕਰੜੀ ਸੁੱਖ ਸਾਰ ਹੈ ਤਾਂ ਕਰੜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਅਜੇ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਮੰਜ਼ਿਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਵੀ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਭਲੇ ਲਈ ਪਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮਨ ਸਾਡਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਇਆ 'ਚ ਰਤਿਆ ਇਹਦੀ ਮੱਤ ਛੋਟੀ ਆਪਦੀ ਮੱਤ ਮੁਤਾਬਕ ਹੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਨੁਕਸ਼ ਕੱਢਣ ਲੱਗ ਜੂ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੇਰੀ
लो आओ तक भट्ट कहंदे भल्ले अमरदास गुण तेरे तेरी उपमा तोहे बन आवे। महाराज तेरी उपमा नहीं कोई वर्णन कर सकता। जेठे नू ऐ दस दिन टोकरी ढोण ते खुश हो गए, प्यार च करी ना सेवा, खुश हो के कहंदे सुन माली ना तो इहदे वर्गा घर होऊगा किसे कोले, जेठे दे घर वर्गा घर नहीं होर किसे दा होना। जे पलाज आपां देखिए जेठे दे घर वर्गा है किसे दा घर, अज सोने दा हरमंदर है भाई जेठे दा जिहदा कच्चा जिहा कोठा सी। महाराज कहंदे जेठे दे घर वर्गा घर नहीं होर किसे दा होना, बखरा कुल दुनिया तो सुंदर भवन बनू मन मोहना। जिथे परमेश्वर दी जावे सदा कीर्ति होई, जिथे रब दे गुणी सदा गाए जाणगे। फिर कहंदे तू सोच दियां लंगरे घुंगड़ियां बेच के खांदा प्रशादा, ओए दे घरे तां कंबेर भंडारी फिरूगा भज्जिया कंबेर भंडारी, जेठे दे घर वर्गी होनी जग ते नहीं रसोई। महाराज कहंदे जग ते इह जिहा प्रशादा इन्ना लंगर किते होर तैयार ही नहीं होना जिन्ना जेठे दे घरे होऊगा। अज लखां दुनिया भोजन छकदी है जेठे दे घरों। जे चीरा मल्ली देखदियां कुर्ता देखदियां फटिया ते टाकियां, महाराज कहंदे इहदे वर्गा किसी ने झुग्गा भी नहीं पाउणा। अज जे तकीए हरिमंदर साहिब चों 2 लख 2.25 लख दा रुमाल है जिहड़ा सिट लगदा ना रोज नवा, पहनूंगा कोई इन्ने महंगे कपड़े भाई जेठे जिन्ने, इन्ने वरदान ते क्यों गुरु अमरदास ने। आओ अगे आपां थोड़ा जिहा चलीए। सेवक दी मनशा सी सेवा दी, लालच नहीं सी कोई, समर्पित सेवा। माता जी कहंदी जी सतबचन जे थोड़ियां नदरां च महान है फिर तो महाराज दे वर्गा वाकई कोई नहीं। हाँ अपनी बच्ची का रिश्ता जरूर करो। इहनू रिश्ता हो गया, ब्याह करता। जेठा जी नू कहंदे गुरु अमरदास हाँ भई जेठे हुण इत्थे रहना है जे चले जाना है। कहंदा महाराज मसा तां तू मिले है, जेड़े तेरे चरणा की मौज है इहदा कोई अंदाजा है। जिवें कबीर साहब कहंदे चरण कमल की मौज को कहो कैसे अनुमान, कहंदे चरण कमलों की जिहड़ी मौज है ना गुरु के चरणा च रहण दी इहदा अंदाजा नहीं कोई बंदा ला सकता। चरण कमल की मौज को कहो कैसे अनुमान, कहवे को शोभा नहीं ते देखा ही प्रमाण। महाराज इत्थे ही रहूंगा। चंगा बई जेठा जी जिन्हें कर्म करना, कदे लंगर च झाड़ू, कदे भांडे मंजन लग जाना, कदे टोकरी ढोन। उधर फिर जेड़े इहदा सी ना कुड़म अपने सारा कबीला पदा चाचे ताए वह सोची पै गए। कहंदे आपां तां जेठा करिया सी अड्ड भी एक कलंकी है बाप खा गया, उहदे तां भाग जाग पै। गुरु अमरदास ने अपनी लड़की का रिश्ता करता, आपां हो गए उच्चे, अपने वर्गा तो दुनिया से है कोई नहीं। हुण एक कढ के तुरिया करांगे भी गुरु का दमाद है साडा भतीजा। सारे सोढ़ी ना उन्होंने हरिद्वार ना आउण जाणा सी, कहिंदे आपां ऐ करो एकती हरिद्वार नूं जांदे जांदे गोइंदवाल रात कट के जावांगे, नाले अपना ब्याहिया पुत्र गुरु दे घरे अपनी होगी इज्जत ज्यादे, दुनिया तो वखरी वड्याई, नाले देखांगे साडे बच्चे नूं ऐ कहे जे पलंग ते बहाया होया गुरु का। ऐ ना दिल च उन्हां दिनां दे विच आपां जाणदे हां भी जमाई भाई दी अपने दमाद की सेवा दुनिया ज्यादे करदी हुंदी। ऐ बिना कपड़े तो ना, बिना कोई चादर बिछाए तो, कोरे मंजे ते बिना कोई बहन दिंदा, बहुत इज्जत दिंदे होंदे। उह समां ही कोई इहो जिहा सी, धी वाले आप नूं नीवां समझदे होंदे, लड़के वाले आप नूं उच्चा समझदे होंदे। उह ऐस माण चवदे अभिमान च आ गए गोइंदवाल अपने कबीले नूं लै के, भी थोनू दिखाईए अपने हरदास मल का पुत गुरु अमरदास की लड़की नूं ब्याह है। जदों आए ना सोढ़ी कट्ठे होके ते जेठे दे सिर ते टोकरी गुरु दे चरणां दी सेवा वाहिगुरु वाहिगुरु, वह देख के ना फिर सड़ गए। वह कहंदे गुरु दा होवे जमाई, धी दित्ती होवे गुरु ने, वह जमाई बना के जे टोकरी ढोनी सी अपनी धी का रिश्ता ही क्यों करिया।
क्रोध आ गया, क्रोध ऐसा भैड़ा है बंदे नूं, एक मिनट च दी ऐसी मत मारदा वह पता नहीं की कर बैठे। कहिंदे क्रोध दे तत चा के ना जेठे दी फड़ के बाह, वह कहिंदे जेठिया असी तां सुनिया सी तू गुरु दी धी दे नाल तेरी शादी होई है। जेठा कहिंदा अपने चाचे ताया नूं, कहिंदा बई इह तां गुरु दी रहमत है, मेरे नाल उन्हां ने संजोग देखिया मेरे नाल शादी करती, मैं तां सेवक हां गुरु दा, उहदे हुक्म च आ सेवा च आ। कहिंदे तैनूं शर्म नहीं आउंदी, जवाई बहिंदे हुंदे आ पलंगां ते, तू धोना टोकरी, तू तां साडे नक बढ़ाता लाज लवाती। ऐं उहनूं बुरा भला बोल के गुरु जी बल्ली नूं भज के आ गए। बड़े उच्चे नीवे शब्द बोले गुरु अमरदास नूं, नमस्कार करनी भी भुल गए। वह कहिंदे गुरगद्दी ते बैठे हो, एड्डी थोड़ी उम्र हो गई, भला जवाइयां दा ऐ निरादर करीदा, टोकरी ढोने हो तुसी समझ की रखे। कहिंदे जदों उच्चे नीवे शब्द बोल रहे सी ना, इधर जैठे का मन त्रिप त्रिप करके अंतरगति ओह भुब्बा निकल रही है, मेरे सतगुरु नूं इह की बोल रहे, इन्हां नूं समझ ही कोई नहीं मेरे गुरु की। लो वह तो उच्चे नीवे शब्द बोल रहे है, नाले फिर चार चार शब्द कह के कहिंदे असी करिए भी की, पैसा खोटा आपदा बाणीए नूं की दोष, जद साडे वाला ही नहीं साडे नाल जाण नूं तैयार, जे चंगा होवे इहनूं लै जाइए, तैनूं पता लग जाए तेरी लड़की बैठे तेरे बार, जवाइयां तो टोकरी ढोना है। ऐ उच्चे नीवे शब्द बोल के वह तो तुर गए। हुण जेठा बोलिया नहीं कुछ गुरु जी नूं, ना ऐ कहा जी माफ़ी दिओ जां ना, अंदरों ही बोल तो होया ही नहीं भी मैं गुरु जी नूं कहा कि जिन्हां दे पल पल दर्शन करके मेरा हिरदा निर्मल हुंदा है, मेरा मन ब्रह्म च रंगिया जांदा है, वह मेरे सतगुरु नूं ऐसे भैड़े शब्द बोल गए, ना तो मैं उन्हां नूं कुछ कह सकदा, क्योंकि जे मैं उन्हां नूं भी कोई उच्चा नीवा शब्द कहता ना, वह मेरे कोल है, मेरे बजुर्ग है, मैं तो यह चाहना मेरी सेवा ते सिमर तो खुश हो जान गुरु, साडियां 21 कुलां दे विच भी आउंदे आ भी सारे तर जाण, पर वह भैड़े शब्द बोल गए उन्हां दी खातर। आप विच हामी होके एक जेठा चुप किया, मूँह नहीं खोलिया, जिन्हों कहिंदे आ जीभ ना हिले बुल ना फरके, अंदर अंदर अरदास। एक जेठा जी कहिंदे आ माफ़ी दे दिओ हजूर सानू गुनहगारां नूं, ने जदों उच्चा नीवा बोलिया पाई जेठे दा जगर पाणी वांगू डोलिया, जदों सोडियां ने आके उच्चा नीवा बोलिया पाई जेठे दा जगर पाणी वांगू डोलिया, हथ बन के खलोता करदा पकारा नूं, माफी दे दिओ हजूर सानू गुनाहगारां नूं, माफी दे दिओ हजूर सानू गुनाहगारां नूं। ना मुंडे वाले होण दा गुमान करिया ताही शैन सात सां दा अपमान करिया, ना मुंडे वाले होण दा गुमान करिया ताही शैन सात सां दा अपमान करिया, ओ तां भुल गए तो सादे सवे सत्कारा नो, माफी दे दियो हजूर सानू गुनाहगारा नो, माफी दे दियो हजूर सानू गुनाहगारा नो। माया नागणी बंदे दी सदा मत मार दी, बड़ी तेज गति होंदी लोभ ते हंकार दी, माया नागणी बंदे दी सदा मत मार दी, बड़ी तेज गति होवे लोभ ते हंकार दी, औखा ठल्लणा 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 गुरु जी पंजे बालकारा नो, माफी दे दिओ हजूर सानू गुनेगारा नो, माफी दे दिओ हजूर सानू गुनेगारा नो। ऐसे होइए जे हजूर ऐसे गुनाह करना सानू, तुहानू कहना बख्शंद किसे ने दतारना, असी होइए जे गुनाही ऐसे गुनाह करना तुहानू कहना बख्शंद किसे ने दतारना, इने पूजना पूजना सी फिर नूरिया अवतारा नो, माफी दे दियो हजूर सानू गुनाहगारा नो, माफी दे दियो हजूर सानू गुनाहगारा नो। देखी चरना दे विचों दा तेरा बछोड़ी ना, बेड़ी भाव सागरा दे विच फेर रोड़ी ना, देखी चरना दे विचों दा तेरा बछोड़ी ना, बेड़ी भाव सागरा दे विच फेर रोड़ी ना, किवें लंगा गए लंगा गए लंगा गए दतारे असी मंज तारा नो, माफी दे दियो हजूर सानू गुनेगारा नो, माफी दे दियो हजूर सानू गुनेगारा नो। हथ बन के खलो गए गुरु रामदास जी, बिना बोलिया रे
हाथ बन के खलोते गुरु रामदास जी बिना बोले अरे दे चुकरे अरदास जी गुरु जान दे जान दे गुरु जान दे सी सब ती पर प्यारा नो माफी दे दियो हजूर सानू गुनाहगारा नो माफी दे दियो हजूर सानू गुनाहगारा नो थोड़ा दास कोल बंत है नमाणा दा ते आ शाम गोरबिंदर ने जस गाणा दा ते आ थोड़ा दास कोल बंत है नमाणा दा ते आ शाम गोरबिंदर ने जस गाणा दा ते आ कदे छड्डू ना छड्डू ना छड्डू ना बराड़ गुरु दरबारा नो माफी दे दियो हजूर सानू गुनेगारा नो माफी दे दियो हजूर सानू गुनेगारा नो नेत्र बंद है सामने खड़े है गुरु अमरदास दे बोल निकलदा नहीं कह कुछ रहे नहीं मुख बंद है ना जीभ हिलदी है अंदरों अरदास चलदी है महाराज जिमें बुले शाह ने लिखिया कहिंदे तैं जैसा मैनू होर ना कोई मैं जिहियां लख तैनू जे साडे विच ऐब ना हुंदे ते तूं बख्शिंदा किनू महाराज तेरे जिहा तां कोई मिल नहीं सकदा साडे जहे लखां नाले फिर जे साडे विच गुनाह ही ना होण तूं बख्शेंगा भी किनू महाराज माफ़ी दे दिओ उन्हां ने गुमान कर लिया भी असीं लड़के वाले हैं थोड़ा अदब नहीं किया महाराज पर मैं पिस जूंगा मारिया जाऊंगा देखो वह तो कहिंदे सी चल घर नूं उन्हां दे कहे तो मैं ना तुरिया पर जे तैं हुक्म देता वह मेथों टाल नहीं होना तेथों पासे रह के तड़फूंगा महाराज मच्छी वांगू ना तड़फा दी मैनू चरणा दे नाल जोड़ लै चरणा दे जदों मैं प्यार दियां आवाजां दित्तियां ना महाराज गुरु अमरदास उठ खड़े तखत तो जाके जेठे नू कहिंदे जेठिया तू क्यों दलगीर हो गया फिक्र ना कर कोई गल नहीं उच्चे है साथों बड़े है लड़के आले है जो भी कह गए सानू प्रबान तैनू तो कोई दलगीरी नहीं तू कम कर सेवा तेरी सेवा दे तेनू भाग लगने है तू ना फिक्र कर माफी है गुरु दरबार वालों बस फिर तो खुश हो गया हिरदा दिन पर रात सेवा करनी हुण जिहड़ी संगत सी तुहाडे वर्गे प्यारे वो सोचण लग गए भी दोए महाराज दे पुत्र है मोहन जी और मोहरी जी है तो वह भी गुरमुख रूहां धर्मात्मा क्योंकि जिहड़े गुरु अमरदास दे पुत्र होए ने ना इन्हां ने गुरगद्दी का विरोध नहीं किया इतिहास थोड़ा जिहा जिक्र तो आउंदा भी मोहन जी ने थोड़ा जिहा इतराज जताया मोहरी जी तो आप रामकली सद च बाणी च सुनदे हैं भी मोहरी पुत सनमुख होया रामदास पैरी पाए जीओ वह तो प्यार वाले सी साधु सी पर बड़ी खुशी गुरु अमरदास जी अपने दोहे दमाद सी ना जड़े बीबी दानी ते बीबी भानी दे घर वाले जेठा जी और भाई रामा जी उन्हां ते खुश भी ज्यादा रहिंदे सेवा भी उन्हां नूं हुक्म दिंदे भी आ करो ये गल पक्की है जिहनूं ज्यादा सेवा लावे ना मुरशद उहदे ते कोई नज़र हुंदी है उहदा कोई पाप खंडना हुंदा आ जिहड़ियां सेवावां कई वारी आपां भी देखदे आ ना महापुरख कहिंदे लै भई भाई तुसां ने आह कम करना है आ थोड़ी ड्यूटी दुध दी है थोड़ी बालण दी है थोड़ी आह ड्यूटी है ये गल है भी तुहाडे ते उदों कोई कृपा करनी हुंदी है जां तां कोई अपना वड्डा कष्ट हरना हुंदा है जां कोई होर अगे तो नज़र करके साडी संसारक जां कोई अम परलोक दी लोड़ है जिहड़ी उह पूरी करनी हुंदी है हुण इहनां ते खुश रहिंदे अपने दोहे जणी बच्चियां दे घर वालियां ते संगत सोचे कोई तो कहे रामा जी गुरु जी हुण जाणगे सचखंड नूं कहिंदे जो रहिंदे सी महाराज सचखंड जावांगे गद्दी देणगे रामा जी नूं कोई कहे गद्दी ते बहाउणगे जेठा जी नूं रामदास जी नूं ऐ गल्लां होण लग गईआं संगत च महाराज ने सोचा भी भुलेखा इहनां दा चक दईए भी कहड़ा इन्हां चो पास है ते कहड़ा फेल है
गुरु दिया नजरां च तां सीओ ही पास फेल पहला संगत दिया नजरां तो पर्दा हटाउणा सी भी आ काबल है। कहिंदे फिर करिया की महाराज ने एक दिन दोहां नूं बुला के कहिंदे भी ऐ करो बौली देना दोए पासी दोने जने तुसीं एक थड़ा बनाओ थड़ा इहो जिहा बनाओ जिहड़ा सानूं अनुकूल होवे उहदे ते असीं बैठ के फिर सेवा देखिया करांगे बौली दी। कहिंदे जी बना दिंदे आ। रामा जी कहिंदे बहुत वधिया बनावांगे थड़ा। इधर भाई जेठा जी कहिंदे जी बेनती इह है थड़ा तां बनाउणा ही आ थोड़ा आर्डर हो गया पर ऐ करो सानू इन्ना ज्ञान नहीं है जरा निशानी ला दिओ भी किहे जिहा बनाईए। महाराज कहिंदे चलो आ गए निशानी लाती लै भी इन्ना चौड़ा इन्ना उच्चा इस तरह बनाउणा थड़ा। दोहां नूं ला के देती निशानी ला के बनाउण। जद शाम वेले नूं तैयार हो गए थड़े महाराज आए भाई बन गए। कहिंदे जी हाँ देखो किहड़ा पसंद है। रामा जी कहिंदे मेरे वाला जां जेठे वाला। महाराज देख के कहिंदे भी दोनों ही पसंद नहीं ढा दिओ ढाते फिर बनाओ निशानी लाती। मैं गल मुकदी करा भी बार कहिंदे महाराज ने थड़े बनवाए भी बार ऐ नहीं भी दो चार मेरी खेड़ा छुट गया। जद बीवीं बार थड़े बन गए ना दोहां दे गुरु अमरदास आ गए आके रामा जी बड़े सी उन्हां कोले खड़ के भी रामे बन गया थड़ा। कहिंदा हाँ जी बन गया बहुत बने वधिया बनिया एक ही। महाराज कहिंदे किवें आ झाक के थड़े बली। कहिंदे रामे थड़ा तां तैं बनाया पर जिवें तैनूं दसदे आ ना उवें क्यों नहीं बनाउंदा तूं थड़ा। रामे तो फिर रहना होया अंदरों वह मन बोल पिया जिहड़ा निज मन है। एक तो आप आम कह दें भी असीं गुरु नूं समर्पण हो गए तन मन धन सौंपता। कबीर जी कहिंदे सौखा नहीं है इन्ना ये कहन मात्र है तन मन धन गुर को दिया निज मन दिया ना जाए। निज मन तेरे संग है ते गुर कैसे पतिया है। जिन्ना चिर अंदरों नहीं ना वो जांदी सियाण वाली गल उन्ना चिर नहीं गल बनती। कहिंदे जेठे भाई रामा कहना महाराज एक बेनती है थोड़े चरणा च थड़े बन गए भी बारी ढाते बनाते असी कोई इतराज नहीं किया पर जी मैनू थोड़ी जी शक पै गई भी थोड़ी उम्र है बड़ी ज्यादा उम्र होगी थोड़ी वडेरी उम्र च यह बस दी थोड़े भी नहीं गल बंदा अपनी गल करके भुल ही जाता है। महाराज निशानी तुसी ला के दें असी बनाने उत्थे हैं सवेर नूं जिवें कहने हो शाम नूं तुसी भुल जाने हो आके कह दें थड़ा ऐ नहीं बनिया ढा दिओ असी ढा दें। महाराज तुसी फिर कह दें असी फिर बना दें भला भी बार हो गए ढाई जाने बनाई जाने महाराज किन्ने क वारी बनावांगे हुण दसो थड़ा किवें है। महाराज कहिंदे थड़ा तां नहीं साडे अनुकूल। कहिंदा जी फिर मैं ढा तां दिंदा ही तूं मुड़ के मैं बनाउणा नहीं। महाराज कहिंदे तेरी मर्जी पर ढा दे साडे फिट नहीं ढाता। इधर आ गए जेठे जी कोले गुरु रामदास कोले कहिंदे जेठे तैं बना लिया थड़ा। कहिंदा हाँ जी बना लिया। अच्छा किवें बनाया आ देख लो महाराज ऐ बनाया। जेठे थड़ा तेरा भी नहीं वधिया ऐ थोड़ी कहा सी तेनू बनाउण नूं। लो इत्थे सुणियो जेठा जी कहिंदे शब्द इन्हां ने भी उही वरते है। कहिंदा महाराज थोड़ी है उम्र वड्डी दीर्घ महाराज असीं ऐ अनभोल बेमते न्याणे महाराज जिन्नी साडी उम्र है उदों दुगणा तां थोड़ा तजर्बा हो गया। थोड़ी मत विशाल है तुसीं तां सही दस रहे हो सवेरे पर आथण तां ही असीं भुल जाने हां। गल्लां उही ने जिहड़ियां भाई रामा जी बोले बोल उही रहे ने। ओ गुरु जी नूं कहता है अपने ते लै ली गल सच्चे पातशाह साडी मत छोड़ी है थोड़ी है जिहड़ी तुसीं निशानी लाउने आ भुल जाने आ सथों सही बणदा नहीं है। महाराज हुण एक कृपा कर दिओ। गुरु जी कहिंदे की लो इत्थे सुणियो फिर जो कुछ जेठा जी कहिंदे आ। कहिंदे महाराज मैं सोच लिया थड़ा तां जिवें तुसीं कहोगे मैं ढा दूँ फिर कहोगे फिर बना दूँ पर एक गल है मेथों मेरी बेनती। कहिंदे दस थोड़ी मेहर तो बिना मैं हजार बेरी थड़ा ढा दियां बना दियां लखां बेरी ढा दियां बना दियां महाराज शुद्ध फिर भी नहीं बनना। तुसीं कृपा करो मैथों नहीं बनाया जाना तुसीं बनवाओ। एक भाई जेठा जी गुरु रामदास कहिंदे आ महाराज जिवें तुसानूं पाउंदा जी थड़ा बनाया नहीं जांदा।
ਹੋ ਮੁਖੋਂ ਜੇਠਾ ਜੀ ਆ ਬੋਲੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦਰ ਤੇਰੇ ਦੇ ਗੋਲਿਆ ਮੁਖੋਂ ਜੇਠਾ ਜੀ ਆ ਬੋਲੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦਰ ਤੇਰੇ ਦੇ ਗੋਲਿਆ ਸ਼ਮ ਸ਼ਮ ਨੈਣੋ ਨਥਰੂ ਡੋਲਿਆ ਬੋਲ ਸੁਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੋ ਪਾਉਂਦਾ ਥੜਾ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੋ ਪਾਉਂਦਾ ਸਾਡੀ ਮਤ ਮਾਇਆ ਨੇ ਫੇਰੀ ਹਰਦਮ ਕਰੀਏ ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਮਤ ਮਾਇਆ ਨੇ ਫੇਰੀ ਹਰਦਮ ਕਰੀਏ ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਹੈ ਹਉ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਸਾਨੋ ਕੇਰੀ ਰੋਗ ਮਟਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੋ ਪਾਉਂਦਾ ਥੜਾ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੋ ਪਾਉਂਦਾ ਹੋ ਸੇਵਾ ਮਿਲੀ ਤਸਾਂ ਦੇ ਦਾਰੇ ਸੇਵਾ ਮਿਲੀ ਤਸਾਂ ਦੇ ਦਾਰੇ ਅੱਖੀ ਤੱਕੀਏ ਬਰਮ ਨਜ਼ਾਰੇ ਫਿਰ ਵੀ ਅਕਲ ਸਿਆਣਪ ਮਾਰੇ ਭਰਮ ਗਵਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਥੜਾ ਬਣਾਇਆ ਨਾ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਕਰੀਏ ਰੋਜ਼ ਬਥੇਰੇ ਦਾਵੇ ਕਰੀਏ ਰੋਜ਼ ਬਥੇਰੇ ਦਾਵੇ ਪਰ ਨਾ ਤਜੀ ਸਿਆਣਪ ਜਾਵੇ ਬਸ ਵਿੱਚ ਮਨ ਬੈਰੀ ਨਾ ਆਵੇ ਬਸ ਵਿੱਚ ਮਨ ਬੈਰੀ ਨਾ ਆਵੇ ਕਾਬੂ ਪਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਥੜਾ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਬਈ ਮੈਂ ਹਾਂ ਭੁੱਲੜ ਜੀਵ ਪਰਾਨੇ ਲਾ ਕੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੁਸੀਂ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਭੁੱਲੜ ਜੀਵ ਪਰਾਨੇ ਲਾ ਕੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੁਸੀਂ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਮਨ ਮਾਨੀ ਹੁਕਮ ਵਜਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਥੜਾ ਬਣਾਇਆ ਨਾ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਕਰ ਆਵੋ ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਕਰ ਆਵੋ ਠੰਡੀ ਨਜ਼ਰ ਅਸਾਂ ਤੇ ਪਾਵੋ ਕਰਕੇ ਮਿਹਰ ਥੜਾ ਬਣਾਵੋ ਕਰਕੇ ਮਿਹਰ ਥੜਾ ਬਣਾਵੋ ਸਿਰੇ ਚੜਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਥੜਾ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਬਈ ਬਖਸ਼ੋ ਮੈਂ ਸੇਵਕ ਅਣਜਾਣਾ ਫੋਟੀ ਕਿਵੇਂ ਸਾਰ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਬਖਸ਼ੋ ਮੈਂ ਸੇਵਕ ਅਣਜਾਣਾ ਥੋਟੀ ਕਿਵੇਂ ਸਾਰ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਜਾਵੇ ਭੁੱਲ ਕੋ ਲਵੰਤਨ ਮਾਣਾ ਜਾਵੇ ਭੁੱਲ ਕੋ ਲਵੰਤਨ ਮਾਣਾ ਭਜਨ ਭੁਗਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਥੜਾ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਹਾਂ ਭੁੱਲੜ ਜੀਵ ਪੁਰਾਨੀ ਤਾਂ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਮਨ ਮਾਨੀ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਥੋਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬਣਵਾ ਦਿਓ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਢਹਾਉਂਦੇ ਹੈ ਤੇਰਾ ਬਣਿਆ ਥੜਾ ਤੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਤਕਲੀਫ ਕਾਹਦੀ ਥੜਾ ਜਦੋਂ ਬਣਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਢਹਾਉਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਨਹੀਂ ਢਹਾਉਂਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਬਣਿਆ ਨਿੰਦਤਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੇਵਾ ਸਮਝਦਾ ਚਾਹੇ ਬਣਵਾਈ ਜਾਓ ਚਾਹੇ ਢੁਹਾਈ ਜਾਓ ਪਰ ਨਜ਼ਰਾਂ ਥੱਲੇ ਰੱਖੋ ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਫਿਰ ਤਾਂ ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ ਵੀ 6.5 ਸਾਲ ਆਪਣੀ ਆਰਜੂ ਵੀ ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਨੂੰ ਦੇਤੀ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਬਣਾ ਕੇ ਗੁਰਗੱਦੀ 'ਤੇ ਬਹਾਤੇ ਉਹ ਬਣ ਗਏ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਬੈਠਾ ਸੋਢੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਰਾਮਦਾਸ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਾਵੇ ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਇਤਿਹਾਸ ਜੋ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦਾ ਸਦਕਾ ਇਹ ਮਹਾਨ ਪਵਿੱਤਰ ਨਗਰੀ ਜਿਸ ਨਗਰੀ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰਾਂ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਦੁਨੀਆ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨ ਪਰਸਦੀ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਆਓ ਹੁਣ ਇੰਨੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਦੇ ਗੁਰਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਕੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਇਓ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਵੇ ਵੀ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਸੇਵਾ ਸੀ ਤੁਸ਼ ਬੁੱਧੀ ਅਨੁਸਾਰ ਕੀਤੀ
तुसी खुश हो के गुरु रामदास जी पावन पवित्र और इतिहास की पवित्र महाराज की सेवा सुन के आप सारे ने अपना जीवन सफल करया। सतगुरु के चरणी झुकाओ सीस। दास कुलवंत सिंह माणूके, गुरविंदर सिंह जी कुस्सा, श्यामदास जी पट्टीवाल, इन्ना कुछ बोलते फतेह बुलाने हैं। गज के आखो सिंह, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की।